where the mind is led forward by thee. Into ever-widening thought and action. Into that heaven of freedom, my Father, let my country awake. Vivekananda said, give me 1,000 good men and I will change the face of this country. The idea was to get bright young people from across the country, elite colleges as well as colleges of the Indian backyard, get these young people to work together at the grassroots so they create impact. At the same time, there is a whole bunch of young minds who is looking and searching for opportunities. When Aditya Natraj, the founder of our organization, when he came to Mr. Piramal, he was so encouraging and he asked us to go to Shekhavati, to Junjunu, to start work there. So this all started in Junjunu in Rajasthan 4 or 5 years ago. 2 years, 1,000 children, 5 schools, 5 headmasters and you. I immediately started relating to the whole fellowship. So before coming here, I was in a band, in a music band. There was energy, there was passion, and there was a lot of freedom, but there was no direction to where I was going. Then in my master's second, final year, so I was just in a confused frame of mind. I just didn't know what to pursue further. I realized that the fellowship is going to give me a whole laboratory where I can build my own theory of change, where I can go experience the grassroots, I can work with education, I can impact the lives of thousands of children. The fellow first goes through a phase of village immersion. Village immersion is a very significant first component of the induction to the fellowship. Village immersion tha wahan pe rehna ek mahina wo main zyada mujhe difficult lag raha tha. Every time I used to go in any houses, so they used to say ki aap brahmin aap kaise khayenge hamare ghar mein, aapko dwar dhabe mein jaake khana chahiye nahi to hamara paap lag jayega ho jayega. I had lots of problems, like lots and lots of problems. Communication gap, phir pani peene mein problem thi. I couldn't drink those tap waters. In Hindi, I had very, very less knowledge. I could only say Hanji. So I was in a village and I had no idea what people are saying to me and I kept saying Hanji, Hanji, Hanji. मुझे जाके स्लम में रहना पड़ा. मुझे स्टमक इन्फेक्शन हो गया. मैं उस घर का पानी नहीं पी पाती थी, खाना नहीं खा पाती थी. मुझे अलाउड नहीं था कि मैं 6 बजे के बाद उस घर से बाहर निकलूँ. एक महीना वहाँ गुजारने के बाद जो अटैचमेंट मेरा बना पूरे विलेज के साथ, वो मतलब इट वाज, मतलब वो वर्ड से डिस्क्राइब नहीं कर पाऊंगी. वो सुबह जाते थे, 5 बकरी लेके जाते थे और एक दिन का 2 रुपये मिलता था बकरी को और शाम को 10 रुपये कमा के लाते थे एंड स्टिल मेरे को शाम को खाना मिलता था. तो आई थिंक वो उधर देखने के बाद देन आई डिसाइडेड कि कुछ भी किया जा सकता है. लाइक नथिंग इज इम्पॉसिबल, लाइक यू कैन सस्टेन योरसेल्फ इवन इफ यू डोंट हैव मनी. द आउटकम वाज अ बेटर कम्युनिकेशन स्किल. 3 डिफरेंट स्टेज, डिफरेंट एज ऑफ पीपल के साथ डील करने में, बच्चे, उनके पेरेंट्स, स्कूल में टीचर्स या हेडमास्टर्स, जो कहीं मेरे पेरेंट्स से भी बड़े हैं. आफ्टर स्टेइंग इन दिस फैमिली, लाइक आई रियली स्टार्टेड टू लुक थिंग्स फ्रॉम अदर साइड. ऑल्सो द फेलोशिप हैज हेल्प मी, बट दिस वॉज इनिशियल पॉइंट. विद इन 1 किलोमीटर देर इज अ मल्टीप्लेक्स, देर इज अ डोमिनोज, देर इज अ पिज्जा का शॉप है. जब इतने ऑप्शंस हैं उसके बाद भी मैं नहीं जा रहा हूँ, दैट मीन्स समवेयर रिफ्लेक्शन है. कहीं ना कहीं मेरा एक है ना अंदर से एक पार्ट, कुछ ना कुछ चल रहा है, कुछ प्रोसेस चल रहा है जो मुझे रिस्ट्रिक्ट कर रहा है, मुझे कहीं ना कहीं कॉन्शियसली मुझे सपोर्ट कर रहा है कि शायद मुझे, मैं किस लिए आया हूँ, लेट मी फोकस ऑन डैट. दीज फेलोज ओवर द 4 semesters ऑफ द फेलोशिप गो एंड एंगेज विद द गवर्नमेंट स्कूल प्रिंसिपल्स एंड हेल्प देम इन द एकेडमिक प्रोग्राम ऑफ द स्कूल. फाउंडेशन के फेलो आते हैं उनका भी बहुत ज़्यादा सहयोग मिलता है. 7 दिन से साप्ताहिक आते हैं तो वो पूरी देख लेते हैं कि गुरुजी अब अगले 7 दिन में अपने ये करेंगे, उसके लिए अपने को ये चाहिएगा. ईच फेलो वर्क्स विद 5 हेडमास्टर्स. सो ए 21-year-old, ए 22-year-old हेल्प्स ए 50-year-old डेवलप हिज और हर ओन लीडरशिप स्किल्स. मैंने और गुरुजी खुद मॉडल स्कूल तैयार किया कि हम कैसे अपना जितने भी रिसोर्सेज हैं हमारे पास में कैसे हम अच्छे से अच्छा कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं. जो स्कूल है इंस्टीट्यूशनल स्टेप पे हैं तो वहाँ हमारा काम टीम बिल्डिंग पे होता है. सो आई ट्राई टू कंट्रीब्यूट टू बिल्डिंग ए टीम इनसाइड द स्कूल सो दैट
ऑल टीचर्स एंड एचएम कम ऑन कॉमन प्लेटफॉर्म और वो डिस्कस कर सके जो कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं या जो कुछ अच्छाइयाँ होती हैं स्कूल के बारे में उनका सॉल्यूशन वो निकाल सके। हम तो पिरामल से जुड़े हैं और पिरामल के जो फेलोज थे वो आए और इनका जो काम करने का तरीका और हमारा बहुत अलग सा था। तो ये तो बच्चों में आते ही एकदम से बच्चों में ऐसे घुल मिल गए जैसे बहुत पहले से ही परिचित हों। बच्चे हैं उनके लिए एक स्कूल ही जो है स्कूल की दीवार ही नहीं है, उनको जानने के लिए उनके साथ रहना या उनकी बैकग्राउंड जानना उनकी फैमिली को जानना ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। वी एंगेज विद द फेलो आस्किंग वन वेरी सिंपल पिन पॉइंटेड क्वेश्चन, व्हाट इज योर प्राइवेट ड्रीम। आई थिंक इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम आई वुड बी एबल टू क्रिएट अ सिस्टम फॉर माई सेल्फ। सो दिस जस्ट माइट सीम वेरी फ्रेजाइल एंड डेलिकेट बट यस आई वॉन्ट टू चेंज द फेस ऑफ द स्पोर्ट। And to do that, I have ultimate frisbee with me. That's the sport I play nowadays. What basically I'm planning to do is like, there's a lot of migration happening from like hills to plains. So I want to do something to like, not to completely stop it, but actually like some youths going back to the village. मेरा जो ultimate outcome है कि मैं politics join करना चाहता हूँ। ये अहमदाबाद में काम करने का एक थोड़ा सा अलग experience है, जो हमारा एक part है जिसको हम बोलते हैं कि diversity, मतलब सेम रूम के अंदर अगेन 15 से 20 फेलोज बैठे होते हैं, 7 से 8 प्रोग्राम लीडर्स या प्रोग्राम मैनेजर्स बैठे होते हैं, हमारी टीम स्टाफ बैठा होता है और मिलके अगेन वी ब्रेन स्टॉर्म। तो ये डेली बेसिस पे हम लोगों की लर्निंग एक्सचेंज होती है। हमने नवंबर 2011 से डूंगरपुर उदयपुर में 5 ब्लॉक से प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, सक्सेसफुली लॉन्च किया। अगर ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हम ड्राइव उस प्लेस को देखें तो कुछ ब्लॉक इतने डिफिकल्ट हैं कि शायद आप अपनी बाइक से भी नहीं जा सकते। फोकस इज वन थिंग दैट आई हैव अचीव्ड हियर एंड आई हैव ओवरकम अ लॉट ऑफ फियर्स व्हाइल आई हैव बीन हियर। दिस फेलोशिप इज नॉट ओनली फॉर 2 ईयर्स, इट्स बियॉन्ड 2 ईयर्स। नॉट ओनली द पर्टिकुलर 2 ईयर फॉर्मेट के अंदर चीज़ें पॉसिबल है, लेकिन जो भी आता और यहाँ से जाता है तो ये काफ़ी एक लाइफ लॉन्ग एक रिलेशनशिप इस्टेब्लिश हो जाती है। दीज लीडर्स हु गो थ्रू अ वेरी वेरी टफ रिग्रेस एक्सपीरियंस कम आउट एज वेरी वेरी डिफरेंट पीपल एंड द होप दैट इन द फ्यूचर द इन्वेस्टमेंट्स दैट वी मेक इन दीज पीपल पे ऑफ व्हेन दे रियली बिकम लीडर्स ऑफ सोसाइटी।